खांसी जुकाम से राहत के लिए मुलेठी का ऐसे करे सेवन। हल्की बारिश के साथ धीरे धीरे मौसम बदलने लगा है। सबसे आम समस्या खांसी जुकाम की है, जो इतनी आसानी से व्यक्ति का पीछा नहीं छोड़ती है। मुलेठी का सेवन फायदेमंद। अगर आप भी खांसी जुकाम की समस्या का शिकार हैं, तो इससे बचाव के लिए आप मुलेठी का सेवन कर सकते हैं। आइए मुलेठी के सेवन का तरीका जानते हैं। मुलेठी की चाय पानी में मिलाकर पिएं, शहद मिलाकर पिएं। मुलेठी स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी साबित हो सकती है।